नमस्ते, मैं डॉक्टर स्वतंत्र पाठक एमडी नेचुरोपैथी रीवा में प्रैक्टिस करता हूँ पिछले 3 साल से। मैं राजस्थान औषधालय का फेब्रिफिट कैप्सूल ये मैं यूज कर रहा हूँ 3 साल से। सर्दी, खांसी, जुकाम, यहाँ तक कि फीवर भी है अगर पेशेंट को तो काफी अच्छे रिजल्ट हैं इसके। मैं इसका 3 दिन 2 कैप्सूल्स करके 3 डेज डोज देता हूँ, उसके बाद 1 करा देता हूँ। पेशेंट को इंजेक्शन लगाने की जरूरत नहीं, कफ सिरप चालू करने की आपको जरूरत नहीं है, एलोपैथिक में कुछ नहीं है, कोई मेडिसिन देने की जरूरत नहीं, स्टेरॉइड देने की जरूरत नहीं। आप ये मेडिसिन चालू करिए, पेशेंट को पूरी तरह से पेशेंट का सर्दी, खांसी, जुकाम एकदम से क्लियर हो जाता है। पिछले 3 साल से मेरा ये खुद का एक्सपीरियंस है। बहुत अच्छा मेडिसिन है, हर्बल है, आयुर्वेदिक मेडिसिन है, 0 साइड इफेक्ट है। हमारा सपना स्वस्थ भारत, रोग मुक्त भारत। 1952 से लगातार मानव सेवा में दुनिया भर के करीब 2 करोड़ मरीजों का सफल इलाज कर चुके हैं।